तो चलो दोस्तों, आज हम बनाते हैं एकदम नया नाश्ता। ब्रेड से आज हम एकदम नया नाश्ता बनाने वाले हैं दोस्तों। इसको आप बहुत ही आसानी से बना पाएंगे और इसकी खास बात ये है, आप इसको बनाकर फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और जब भी कोई मेहमान आते हैं तो फटाफट से इसको फ्राई करके आप उनको खिला भी सकते हैं। तो इस रेसिपी को कैसे बनाया जाएगा दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, कोई भी स्टेप आप मत छोड़िएगा, नहीं तो ये रेसिपी है जो वो बिल्कुल परफेक्ट आपकी नहीं बनेगी। तो आइए दोस्तों, इस रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, एक कढ़ाई में थोड़ा सा कोई सा भी कुकिंग ऑयल हम गर्म करेंगे। इसमें एक सूखी लाल मिर्च तोड़ के डालेंगे और हरी मिर्च, आधा चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग, ये सारे मसाले हम एक साथ ही डाल देंगे और धीमी आंच पे इन मसालों को हम भूनेंगे। तो बस हल्का सा ही हमें इनको भून लेना है। इसके बाद दोस्तों, इसमें हम उबले हुए आलू मैश करेंगे। तो जितने भी आप बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं दोस्तों। मैंने यहाँ पे 3 आलू की स्टफिंग तैयार कर रही हूँ मैं। तो इनको हम अच्छे से फोड़ लेंगे, एकदम से मैश कर लेना दोस्तों, कोई भी टुकड़ा इसमें नहीं रहना चाहिए। तो अब दोस्तों, इसमें हम कुटा हुआ धनिया और एक हरी मिर्च ऐड करेंगे। धनिया को हमें कूट के ही डालना है दोस्तों, आप चाहें तो ग्राइंडर जार में भी इसको चला के 1-2 बार घुमाएंगे तो दरदरा कुटा हुआ मसाला ये तैयार हो जाता है। इसके बाद इसमें हम अदरक और हरी मिर्च को भी कूट के ऐड करेंगे दोस्तों। ये घर का बना हुआ मसाला है मेरा, तो इसमें मैंने धनिया, जीरा, सौंफ, अमचूर पाउडर, चाट मसाला, लाल मिर्च, ये सारे मसाले डाल के इनको दोस्तों पीस लिया है और हींग भी मैंने इसमें डाली है। तो इन सभी से हमने एक मसाला तैयार किया है, उसको यहाँ पे ऐड कर दिया। आप चाहें तो इन मसालों को अलग अलग भी डाल सकते हैं दोस्तों। तो इसमें हम थोड़ा सा और भी अमचूर पाउडर और चाट मसाला ऊपर से और भी ऐड करेंगे। एकदम समोसे वाली स्टफिंग तैयार होगी दोस्तों, बहुत ही टेस्टी बनेगी, आप जरूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से। तो अब इसमें हम सौंफ ऐड करेंगे। सौंफ मैंने मसाले में भी पीसी हुई थी दोस्तों, लेकिन खड़ी सौंफ भी हम यहाँ पे ऐड करेंगे। तो अब इसमें हम स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे। काला नमक और सफेद नमक दोनों तरीके के नमक हमें यहाँ पे ऐड कर देने हैं। अगर आप उस तरीके का मसाला तैयार करते हैं दोस्तों तो उसमें भी नमक जाता है, तो यहाँ पर आप ध्यान से नमक ऐड करेंगे और बस इन सभी को हमें अच्छे से कर लेना है मिक्स। तो आंच को हम धीमा करेंगे और इन सभी चीजों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है दोस्तों। यहाँ पे हम थोड़ी सी मिर्च और भी ऐड करेंगे। मसाले में मैंने मिर्च डाली थी लेकिन उसमें कम है दोस्तों, तो ऊपर से हमें और भी लाल मिर्च डाल लेनी है। तो जितना भी चटपटा आपके यहाँ पसंद करते हैं आप उतनी मिर्च यहाँ पे डाल सकते हैं दोस्तों। अच्छे से इसको हमें मिला लेना है। एक बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट स्टफिंग तैयार होती है दोस्तों। इससे आप समोसे भी तैयार कर सकते हैं दोस्तों। इस तरीके से आप स्टफिंग तैयार करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे हम एक ग्लू तैयार करेंगे दोस्तों। तो हमने यहाँ पे 2 चम्मच मैदा ले लिया और इसमें हमने पानी डाल दिया है और इस तरीके से इसको मिक्स करेंगे। आप ध्यान से देखिए दोस्तों, आपको इस तरीके से ही तैयार करना है। तो ये हमारा एक ग्लू तैयार हो जाएगा। तो इसका क्या काम है वो आगे आप जरूर देखिएगा। तो ये हमारा, इसको बिल्कुल भी पतला नहीं करना है दोस्तों, इसी तरीके से गाढ़ा रखना है। तो अब हमें चाहिए होगी दोस्तों, ब्रेड का नाश्ता तैयार कर रहे हैं तो ब्रेड चाहिए होगी। तो इसके जो किनारे हैं दोस्तों इनको हमें निकाल देना है। तो इनको हम चाकू से काट के निकाल देंगे। आप चाहें तो इन किनारों को रख भी सकते हैं, लेकिन दोस्तों अगर आप इनको निकाल देंगे तो ये जब हम इसकी जो नाश्ता तैयार करेंगे उसमें काफ़ी आसानी होगी, तो हम इसको निकाल देते हैं। तो इस तरीके से हम चाकू से निकाल देंगे, बहुत ही आसानी से निकल जाती हैं। अगर आप थोड़ी देर के लिए फ्रिज में ब्रेड को रख देते हैं तो ये और भी आसानी से निकल जाती हैं। तो इस तरीके से हम ब्रेड के सारे किनारे निकाल देंगे और ये ब्रेड के किनारे जो है इनको दोस्तों में बिल्कुल भी नहीं फेंकना है, इनसे हम ब्रेड क्रम्स तैयार करेंगे। तो ये हमारी ब्रेड तैयार हो गई है। अब इनको हमें दोस्तों बेल लेना है। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमें बेल लेना है, एकदम पतला कर लेना है। और ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसके किनारे भी हमें एकदम पतले करनी है। तो इस तरीके से हम दबाते हुए इनको बेल लेंगे। ये देखिए, ये एकदम पतली रोटी की तरह बन चुकी है। तो इसी तरीके से सारी ब्रेड हम बेल के रख लेंगे। और ये हमारी स्टफिंग ठंडी हो चुकी है दोस्तों। जो हमने अभी स्टफिंग तैयार की थी वो ठंडी हो चुकी है दोस्तों। ये जो स्टफिंग है इसको एकदम से ठंडा कर लेना है, ध्यान रखिएगा। ये एकदम गर्म नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल ठंडी हो जानी चाहिए जब आप ब्रेड का नाश्ता तैयार करेंगे। तो अब यहाँ पे हम ब्रेड ले लेते हैं दोस्तों। सारी ब्रेड हमने बेल के रख ली है।
तो अब एक एक करके हम नाश्ता तैयार करेंगे। तो यहाँ पे हम एक ब्रेड ले लेते हैं, इसको हम यहाँ पे रख देते हैं। आप चाहे तो हाथ में लेकर भी इसको बना सकते हैं दोस्तों। तो जो हमने ग्लू तैयार किया है दोस्तों मैदे का, तो उसको हम इस पर लगाएंगे। इसके जो किनारे हैं उन किनारों पे हमें लगा लेना है। आप चाहे चम्मच से लगा लें या फिर हाथ से लगा लें या फिर आप ब्रश से भी लगा सकते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से हम ये जो ग्लू है इसको लगाएंगे अच्छे से। ये देखिए मैंने चारों तरफ इसको लगा दिया है। तो बस अब जो स्टफिंग तैयार करी है दोस्तों उनको हम लेते हैं और थोड़ा थोड़ा लेंगे दोस्तों, जितना भी इसमें आ जाएगा उतना हम ले लेते हैं। ये देखिए, तो इसको हमें रख देना है बीच में। ये देखिए बस इस तरीके से हम बीच में रख देते हैं इसको। तो अब इसको हमें फोल्ड करना है इस तरीके से। ये देखिए दोस्तों इस तरीके पकड़ेंगे और बस ऐसे हमें फोल्ड कर देना है। ये बहुत ही आसानी से बन जाता है दोस्तों, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस रेसिपी को। अब इसको हम चिपका देते हैं, जो हमने ग्लू लगाया था इसमें, तो इससे हम चिपका देते हैं। तो ये देखिए बहुत ही आराम से ये चिपक जाता है, बिल्कुल भी नहीं खुलेगा दोस्तों। ये देखिए, तो एक हमारा ये ब्रेड का नाश्ता तैयार हो चुका है। आप चाहे तो इसको दोस्तों ब्रेड का सैंडविच भी बोल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे इसको ब्रेड पैटीज का नाम दिया है इसको। तो ये सारे हमने तैयार कर ली है पैटीज। तो अब दोस्तों इनको हम तंदूर में पकाने वाले हैं। तो मैंने ट्रे में थोड़ा सा बटर लगा दिया है और ब्रेड के ऊपर भी मैंने बटर लगा दिया था, और इसके ऊपर थोड़ी सी कलौंजी और धनिया भी रखेंगे सिर्फ सुंदर दिखाने के लिए, तो इससे ये दिखने में भी अच्छे लगेंगे। तो इनको हम तंदूर में रख देते हैं दोस्तों। आप इनको शैलो फ्राई भी कर सकते हैं दोस्तों, सेम ऐसे ही बनेंगे। बस आप शैलो फ्राई करेंगे तो ये आसानी से फ्राई हो जाएंगे और बिल्कुल भी तेल नहीं भरेगा उसमें। तो ये हमारी तंदूरी पैटीज तैयार हो चुकी हैं दोस्तों। आप इनको कच्चा जब बनाएंगे तो ट्रे में रख के आप उसको रैप कर दीजिए पॉलीथीन से, और इसको आप फ्रिज में रख दीजिए। जब भी कोई मेहमान आता है आप उसको निकालिए और शैलो फ्राई कीजिए। तो बस आपका ये फटाफट से तंदूरी पैटीज तैयार हो जाएगी दोस्तों। रेसिपी अच्छी लगी हो तो शेयर जरूर कीजिएगा। ऐसे ही रेसिपी लेकर हम जल्दी ही मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू।